वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों अगेन बहुत ही सुपर सा वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। खांसी जुकाम सर्दी सब कुछ बच्चों को लगता रहता है ना। और कई बार हम अपने बच्चों को प्रॉपरली केयर भी नहीं कर पाते हैं, या बच्चा खुद ही विंटर में ना सॉक्स डालता है ना शूज डालता है, बस इसी तरह से बिना चप्पल पूरे घर में घूमता रहता है। और जो फ्लोर के ऊपर जो ठंडक होती है वो बच्चों के तलवों से ऊपर बॉडी में चढ़ती है, जिससे उनको एकदम से ठंडी हो जाती है बॉडी, उनको कोल्ड हो जाता है, कफ हो जाता है। पूरी रात बच्चा आवाजें करता रहता है, अच्छी तरह से सो भी नहीं पाता और सांस भी नहीं ले पाता। तो आज मैं आपको दो चीजें ऐसी बताऊंगी जो आपके बच्चों के लिए बहुत हेल्दी होती हैं। अगर आप ये दोनों चीजें अप्लाई करती हैं तो देखिएगा आपके बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम मिनटों में गायब हो जाएगी। तो फटाफट से देख लेते हैं क्या चीज है जो आपके बच्चों की सर्दी जुकाम जो है रातों रात गायब कर देगी। लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस, बेबी रब एक छोटा सा ट्यूब आता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, बॉटल आती है छोटी सी, बहुत ही सस्ती आपको मिल जाएगी, किसी भी जनरल स्टोर किसी भी मेडिकल स्टोर से आप परचेज कर सकते हैं। बच्चों के लिए होती है, बहुत अच्छी होती है, इसकी विक्स जैसी खुशबू होती है, लेकिन विक्स बहुत स्ट्रॉन्ग होता है क्योंकि हम लोगों के लिए वो बना होता है। बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं, नन्हे मुन्ने होते हैं, तो उनके लिए हमने यूज करना है दिस वन। ये प्रोडक्ट आपके लिए बहुत अच्छा होता है। आपने थोड़ा सा लेना होता है, बच्चों की चेस्ट के ऊपर, उनके तलवों के ऊपर, बैक के ऊपर अच्छी तरह से अप्लाई कर दें। 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से मसाज कीजिए बॉडी की, और उसके बाद बच्चों को अच्छी तरह से गर्म कपड़े पहनाकर उन्हें सुला दें। अगर बच्चा सो रहा है तब भी उसके ऊपर आप अप्लाई कीजिए। अगर रात को सोने से पहले आप इसे अप्लाई कर दें तो बहुत बेस्ट है, क्योंकि बच्चा जब भी आप इसे अपने बच्चों के ऊपर अप्लाई करते हैं, इस क्रीम को आप अपने बच्चे की स्किन के ऊपर लगाते हैं, मसाज करते हैं, तो बच्चा ठंड में नहीं जाना चाहिए। लाइक ये नहीं है कि लगाकर बच्चा घूमता रहा है पूरे घर में या बाहर, तो ऐसा नहीं है। आपने इसको लगाकर गर्म कपड़े बच्चों को पहना देने हैं और सुला देना है। सबसे बेस्ट तरीका है, रातों रात आपके बच्चे की खांसी जुकाम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। जुकाम क्या होता है, कोल्ड जब होता है बच्चे को तो सांस नहीं ले पाता है। ये जो क्रीम है ये हल्की सी सुगंध छोड़ेगी, जो आप बच्चे की सांस जब बच्चा लेता है तो उस फ्रेग्रेंस से उसकी सांसें खुलनी शुरू हो जाएंगी और बहुत अच्छी तरह से सांस ले पाएगा। इसके जो इंग्रेडिएंट हैं बहुत ही नेचुरल हैं, जो आपके लिए आपके बच्चे के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो सभी ममास को मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चे को पूरे विंटर में, अगर उसको बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है या बहुत ज़्यादा बच्चा शरारती है, बाहर घूमता रहता है, सॉक्स नहीं पहनता, तो उसके लिए इसको अपने घर में, अपने पर्स में कैरी जरूर किया कीजिए। दोस्तों जो दूसरी चीज बताने वाली हूँ बहुत ही अच्छी है। आपने ग्लो सुना होगा, ग्लो का लाइक टहनियाँ होती हैं, उसके पत्ते होते हैं, वो बहुत काम की चीज है। तो बच्चे तो ग्लो का पानी पीने से रहे, तो आपने करना क्या है, पतंजलि स्टोर में जाना है, वहां से आपने ग्लो स्तंभ नाम का एक छोटा सा पैकेट ले आना है। और इस पैकेट का मतलब जवाब नहीं है, आपने जस्ट चुटकी भर लेना है। बच्चे अब नहीं लेने वाले हैं, 6 मंथ का बच्चा भी इसको यूज कर सकता है। इसके अंदर थोड़ा सा शुगर यानी कि चीनी का पाउडर, शुगर पाउडर जो होता है वो मिला दें, सेम क्वांटिटी के अंदर लेना, सिर्फ चुटकी भर है, दाने जितना, बस दोनों को दाने भर आपने ग्लो स्तव लेना है और दाना भर आपने इसके अंदर शुगर डाल देना है। मिक्स कर लीजिए ताकि थोड़ा इसमें टेस्ट आ जाए, और अपने बच्चों को दीजिए। हर रोज भी देते हैं तो भी कोई इशू नहीं है। ये आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, बच्चों की इम्यूनिटी पावर जो है वो बढ़ जाती है। सॉरी फॉर द नॉइज, राइट। और इसके अलावा दोस्तों बच्चा बहुत ही एक्टिव रहता है, बच्चे को कभी भी खांसी जुकाम नहीं रहता और फीवर भी कभी नहीं होता। ट्राई करके जरूर देखना, क्योंकि अभी जो मौसम चेंज हो रहा है इसमें बच्चों को फीवर बहुत जल्दी हो जाता है, खांसी जुकाम तो चलता ही रहता है। तो ये ट्राई करके देखना, जिससे आपके बच्चे, इवन मेरी विंकल को भी मैं यूज करवाती हूँ, जिससे वो पूरी विंटर में ना कभी भी खांसी जुकाम से नहीं जूझेंगे, उनको बहुत हेल्प होगी। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि उनकी हेल्प हो सके, वो भी अपने बच्चों को बड़े आराम से लाइक सुला सकें, सर्दी जुकाम से उनको भी थोड़ी सी ठंडक मिल सके। तो ट्राई करके जरूर देखिएगा। मिलूंगी नई वीडियो में और अच्छे से DIY के साथ। तो मिलूंगी अब नई वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।